हाँ चीज़ सॉस पा देनी नीचे प्लेट इस तरह पाने के गार्निश तरह लगे। हाँ गंद नहीं पाना। हाँ फिर आप प्राइस लेनी है तो बराबर करके ना इतना ठीक है ठीक है। बराबर करके इधर साथी एलिमेंट ला रहे फिर टमाटर पा देने उससे प्याज पा देना हरा प्याज पा देना थोड़ी सी चिल्ली पा देनी चिल्ली है घिया पा देनी फिर उस तो बाद तो यार चीज़ सॉस फिर पानी है मेरा हॉट सॉस पानी है अंदर फिर उसके बाद फिर फ्रेंच फ्राइज पानी फ्रेंच फ्राइज फिर उत्ते आप पा देनी 12